सभी दोस्तों को ईश्वर चंद्र मंडूसिया का नमस्कार। देखिए साथियों, आज मैं आपको ऐसी जड़ी बूटी का ज्ञान बताने जा रहा हूं। उस जड़ी बूटी के सेवन करते ही कई रोगों का निदान होता है। देखिए दोस्तों, आप अल्डूसा का नाम सुना होगा। अल्डूसा जो कि हम या इसको बांसापत्री भी कहते हैं। देखिए अल्डूसा एक ऐसी जड़ी बूटी है जो कि अनेक रोगों में काम देने वाली दवा है। ये बूटी बहुत अच्छी पहाड़ों में ये अपने आप उगने वाली बूटी है। देखिए दोस्तों, देखने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और आगे से आगे शेयर कीजिए। देखिए दोस्तों, अल्डूसा कांसी, विष जवर, पांडु रोग, कफ जवर, तृष्णा, वमन रोगों में बहुत ही लाभदायक है। देखिए दोस्तों, जिस किसी के श्वास की बीमारी हो तो अल्डूसे के पत्ते सुखाकर इसको चिलम में, जिस प्रकार बीड़ी पीते हैं या चिलम पीते हैं, उस हिसाब से पिए तो निश्चय ही श्वास रोग में उसी समय आराम आ जाएगा। देखिए दोस्तों, यदि नासूर हो गया हो, किसी के नासूर हो गया हो तो उसके पत्ते को साबुत बांट के और उस नासूर के ऊपर लगा लो तो उसका घाव जल्दी से जल्दी भरेगा। देखिए दोस्तों, अल्डूसा की जड़, यदि किसी को बिच्छू ने डंक मार दिया हो, किसी को बिच्छू ने डंक मार दिया हो तो उस जड़ को रगड़ के डंक लगाए गए स्थान पर आप लगाइए, तुरंत बिच्छू का जहर दूर होगा। देखिए दोस्तों, ये अल्डूसा हर जगह मिलने वाली जड़ी बूटी है और अल्डूसा का यदि प्रयोग हम सही हिसाब से करें तो खांसी की बीमारी हमारे जुकाम हो जाती है। जुकाम में ये काम आने वाली जड़ी बूटी है। इसका काढ़ा बना के यदि हम लेवें तो तुरंत ही जुकाम में आराम आएगा। और देखिए दोस्तों, यदि खांसी और भी ज्यादा हो रही है तो उसके पंचांग, पांचों चीज ले लो, उसको कूट कपड़ सान करे, शहद के अंदर चाटे, शहद के अंदर यदि चाटे अल्डूसे की जड़ को बांट के तो तुरंत खांसी के अंदर आराम आएगा। देखिए दोस्तों, यदि किसी के सफेद परदर रोग हो तो उसको उसी जड़ को और पत्तों को बांट के आप सफेद चंदन में 2 ग्राम से लेकर 4 ग्राम तक शहद के साथ चटा सकते हो तो निश्चय ही सफेद परदर रोग दूर होगा। देखिए दोस्तों, अल्डूसा हर जगह मिलने वाली जड़ी बूटी है। इसको यदि किसी की आंख दुखने आ गई और घर में कोई चीज़ है नहीं उस समय, तो आप उसको बारीक पीस के उसको गर्म कर लो और उसको आंख में सेकें तो आंख की ललाई, आंख रोग तुरंत दूर होगा। देखिए दोस्तों, ये इसका टंकोर, इसके जो पत्ते होते हैं, ऊपर के पत्ते होते हैं, और उसको यदि गठियाबादी वाले दर्द के वाले को देवें तो निश्चय ही गठियाबादी में आराम आएगा। जोड़ों को जो दर्द होता है उसमें भी आराम आता है। देखिए दोस्तों, ये अल्डूसा से कई तरीके के रोगों का निदान होता है। आप मेरे बताए हुए नुस्खे पर आप एक बार आजमाइए। आप यदि आजमाएंगे तो आपको तुरंत ही फायदा होगा। देखिए दोस्तों, खांसी, पित्त जवर, पांडु रोग, देखिए ये खांसी, कफ
और खांसी और कफ के अंदर यदि बलगम के साथ यदि खून आ रहा है तो इसी को कूट कपड़ साण करके शहद में चटाएं। यदि मान लो किसी के टीबी है और टीबी वाले को नहीं रुक रहा है तो ये घर का नुस्खा है। इसको कूट कपड़ साण के यदि आप शहद के अंदर चटा देंगे तो खांसी के साथ बलगम के अंदर जो खून आने वाला है वह तुरंत रुक जाएगा। देखिए दोस्तों, एक बार आजमाइए। अल्डूसा को बांसा पत्थर कहते हैं क्योंकि हमारे राजस्थान में तो बांसा पत्थर नहीं बोलते हैं, यहाँ तो अल्डूसा ही बोलते हैं। इसको जानने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आगे के चैनल देखने के लिए आप मेरा इंतजार कीजिए। इसी जड़ी बूटियों के मामले में और मैं आपको ज्ञान बताऊंगा। घर में दादी माई के बताए हुए नुस्खे काम में लें और ज़्यादा हो तो आप पास के किसी हॉस्पिटल या अच्छे डॉक्टर से सलाह लें। धन्यवाद।